Oh hey, what's up guys? Welcome to the Reform Rockstar channel. तो guys welcome to another Hungry Birds new video update। तो guys वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए क्योंकि guys इस बार मैंने पूरी मेहनत के साथ ये प्रेजेंटेशन तैयार किया वीडियो के लिए। तो मेक श्योर करना कि आप वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करो। तो हे गाइस, इस वीडियो में देने वाला हूँ हंग्री बर्ड इनसाइड की न्यू वीडियो की अपडेट, वो भी पूरे प्रूफ के साथ। तो वीडियो को मेक श्योर करना पूरा एंड तक देखते रहो क्योंकि इस वीडियो में बताने वाला हूँ बहुत सारे अननोन बातें जिससे आपको पता चल जाएगा कि हंग्री बर्ड्स की यहाँ पे न्यू वीडियो हंग्री बर्ड्स इनसाइड पे क्या होने वाली है। तो गाइज मेक श्योर कर देना इस वीडियो को लाइक, क्योंकि गाइज इस वीडियो पे एम करते हैं ओनली 101 लाइक्स के लिए। गाइज होप करते हैं अगर आप हंग्री बर्ड्स के फ्रेंड या फिर फैन है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करोगे और इस वीडियो को 101 लाइक्स तक ज़रूर बता दोगे। तो गाइज इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर कर देना ताकि उनको भी हंग्री बर्ड्स की न्यू वीडियो की अपडेट पता चल पाए। तो गाइज फाइनली लेकर आ गया हूँ अपडेट जिसमें बताने वाला हूँ कि यहाँ पे हंग्री बर्ड्स की न्यू वीडियो जो कि हंग्री बर्ड्स इनसाइड पे आने वाली है उसकी यहाँ पर टॉपिक क्या होने वाला है और गाइज वो कब तक आ सकती है। तो हे गाइज इस वीडियो में बताने वाला हूँ सारी चीज़ें, जैसा कि हंग्री बर्ड्स की न्यू वीडियो की टॉपिक और डे या फिर डेट भी। तो गाइज़ अगर आपको भी जानना है तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो गाइज़ आपको बता दें यहाँ पे हंग्री बर्ड्स ने अपनी रिसेंट वीडियो जिसमें उन्होंने चैलेंज लिया था 1 घंटे में 5 लाख रुपीज़ स्पेंड करने के लिए, उसमें ही बताया था कि उनकी नेक्स्ट वीडियो हंग्री बर्ड इनसाइड पर आने वाली है। इसमें उन्होंने जो आईफोन या फिर एप्पल के प्रोडक्ट्स परचेज किए थे उनकी अनबॉक्सिंग करने वाले। तो गाइज़ चलिए आपको उस वीडियो की एक क्लिप दिखा देता हूँ जिसपे उन्होंने हंग्री बर्ड्स ने बताया। तो गाइस अभी आपको लग रहा होगा कि ये प्रोडक्ट्स हमने ले लिए, खोले नहीं और वापस दे देंगे। ऐसा नहीं है, हम इसको खोलेंगे हमारे दूसरे चैनल पे, यानी कि हंग्री बर्ड्स इनसाइड इस चैनल पे इन सारे प्रोडक्ट्स की अनबॉक्सिंग होने वाली है। सारे बॉक्स को हम इनसाइड से दिखाएंगे। यस, तो फिर गरीब गर्ल्स थोड़ा बाय बाय तो बोल दो। मुझे बाय बाय बोल दो। बोल दो प्लीज बाय बोलो ना यार, अरे जल्दी बोलो ना यार, खोलना है ये सारे सामान यार। गाइज होप करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए। ये वीडियो पसंद वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइएगा, शेयर करके अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ कमेंट करना अपना फेवरेट पार्ट। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय, थैंक यू एंड